सो गाइस हियर इज़ व्हाट आई एट इन अ डे, जिसमें मैंने सुबह उठते ही ये नींबू वाला पानी पिया। उसके बाद ब्रेकफास्ट के लिए मैंने अपने लिए बनाई चिली फ्लेक्स डाल के अंडे का आमलेट और ये फ्रूट बन। उसके बाद ये मैंने खाया टीवी देखते देखते। फिर दोपहर को मैंने खाया नमकीन चावल और सैलेड, ये भी मैंने हैरी पॉटर देखते देखते खाया। और उसके बाद मैंने खाई ये दही चीनी के साथ। शाम को मुझे जब भूख लगी तो मैंने खाई मैगी, और मैगी वो भी बहुत ज़्यादा वेजिस डाल के। ये देखो क्या मस्त मैगी हो रही थी। और इसके बाद मैंने इसमें बहुत ज़्यादा चिली फ्लेक्स डाले। उसके बाद मैंने फिर से खाया अंडा, अंडे का आमलेट और मैगी, क्या कॉम्बिनेशन है। उसके बाद लास्ट में मैंने पी एक कॉफ़ी। और दैट्स इट गाइस, थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय बाय।